इस वीडियो को आखिर तक देखिए कि इंकिशाफ होने जा रहा है। सबसे पहले आप ये आवाज सुनिए। ऐसा लग रहा है जैसे कोई दरवाजे पर दस्तक दे रहा हो। ये एक पल्सर स्टार की आवाज है जिसे नासा के स्पेस ऑब्जर्वेटरी ने कैप्चर किया है। खास बात यह है कि इसके बारे में कुरान ने पहले ही अत्तारिक के नाम से बता दिया है। सुनिए। अत्तारिक, जिसका मतलब है दरवाजा खटखटाने की आवाज या शोर मचाने के लिए खटखट की आवाज करना। नासा आज 21वीं सदी की हाई टेक्नोलॉजी लेके ये आवाज सुन पाया है। आप क्लियरली सुन सकते हैं कि ये किसी खटखटाने की आवाज है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1400 साल पहले ये बातें कैसे पता थी, जबकि तब तो कोई टेक्नोलॉजी भी नहीं थी। मतलब साफ है, कुरान अल्लाह की भेजी हुई किताब है।